ये देख रहे हैं कि कुछ लोग खुद आप देख रहे हैं पौंटा साहिब के पूर्व विधायक चौधरी कृष्ण चंद मौके पर मौजूद है। और ये देखिए कुछ लोग मिले हैं और उन्हें यहाँ पर आप देख रहे हैं कि निकाला जा रहा है। रेस्क्यू लगभग सफल होता हुआ ये देखिए।